तो हेलो गाइस, हम हमने रिवर राफ्टिंग करने का प्लान बनाया है। देखो हम रिवर राफ्टिंग करेंगे मनाली में। हमारे सारे ग्रुप तैयार हो चुका है। ये हमारी ड्रेस है, हमें जोकर बना दिया इन्होंने। ये मुखिल दादा, ये टिंकू दादा, तो देख गोरिल्ला की तरह कर रहा है मेरा भाई। फुल राफ्टिंग करेंगे भाई, फुल राफ्टिंग मजे करेंगे फुल। ये हमारे टिंकू वर्मा जी आ चुके हैं। ये गोरिल्ला ये फोन तो हेलो गाइस, हम चल चुके हैं रिवर राफ्टिंग के लिए। हमारा पूरा ग्रुप है। ये गोरिल्ला बने हुए हम, गोरिल्ले। हेलो गाइस, वेलकम टू रिद्धि व्लॉग्स। आज हम जा रहे हैं रिवर राफ्टिंग के लिए, हमारा पूरा गैंग। चलो गेट डाउन करेंगे, गेट डाउन एवरीबॉडी, गेट डाउन। कैसा लग रहा है भाई? वीडियो है, वीडियो मजा आ रहा है भाई, बहुत मजा, फुल एंजॉय। कैसा लग रहा है? मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। मेरे पास आने घंटे पानी लग रहा है, पानी रहा है ना, रस्सी भी नहीं छोड़ सकते। चलो गेट डाउन। इस दुनिया में आठवीं अपनी जोड़ी, अरे थोड़े से भी टूटे ना ये किसी की जोड़ी।
रस्सी पकड़ो रस्सी हाँ हाँ होना है कोई डूब जाएगी चलो गेट डाउन जाओ गेट डाउन गेट डाउन गेट डाउन करो गेट डाउन गेट डाउन ओके गेट बैक Okay, get that.